i3 थर्ड जनरेशन का प्रोसेसर होगा। सही है। रैम जो होगी 4 GB की 2 रैमें होगी। ठीक है। 250 GB की हार्ड डिस्क होगी। और ये 1 GB का ग्राफिक कार्ड है। ठीक है। किंगस्टन भी है हमारे पास। ठीक है। लोग जो है किंगस्टन के लिए बहुत आते हैं हमारे पास। ये किंगस्टन है कि आपके स्पेक्स के मुताबिक आप इसमें i3 सेकंड भी लगा सकते हैं, i5 सेकंड भी लगा सकते हैं, i7 सेकंड भी लगा सकते हैं, अच्छा। i7 थर्ड भी लगा सकते हैं। 4 पोर्ट्स नजर आ रही है आपको। सही है। ये जो है 4 रैम स्लॉट है। ठीक है। ठीक हो गया। ये भी अगर आप लेना देखिए इसके अंदर प्रोसेसर जो है बिल्टन अभी लगा हुआ i5 सेकंड ना। अस्सलाम वालेकुम हमजा भाई। वालेकुम सलाम। हमजा भाई, आज हमारे व्यूवर्स के लिए आप कौन कौन से पीसी लेके आने वाले हैं? आज मैं आपके लिए गेमिंग और दूसरी ऑफिस के लिए ना 7010। ठीक है। थर्ड जनरेशन में और सेकंड जनरेशन में 990 है। ठीक है। ठीक है। थर्ड जनरेशन में डेस्कटॉप भी है, टावर भी है और टावर जो है 9010 भी है और ग्राफिक कार्ड भी मैं आपको एक दफ़ा दिखा दूँ। और प्राइजेस कैसे होने वाले हैं? देखिए प्राइस ये कि डेस्कटॉप के अलग है इंशाल्लाह, डिस्काउंट के साथ बहुत बेस्ट प्राइजेस आपको मिलेंगे इंशाल्लाह। ठीक है। लेकिन मैं आपको बता देता हूँ। ठीक है। आप टावर में अगर लेते हैं, ठीक है, गेमिंग के लिए अगर आपको चाहिए तो आपको गेमिंग का पड़ जाएगा 16,500। अच्छा, जी। तो 16,500 में हमें क्या क्या दे रहे हैं? 16,500 में 7010 का टावर का डब्बा होगा। ठीक अच्छा। है। i3 थर्ड जनरेशन का प्रोसेसर होगा। सही है। रैम जो होगी 4 GB की 2 रैमें होगी। ठीक है। 250 GB की हार्ड डिस्क होगी। और ये 1 GB का ग्राफिक कार्ड है। ठीक है। मैं रेडी कर रहा हूँ किसी कस्टमर के लिए, तो मैं पे ग्राफिक कार्ड लाऊँ उसमें अपलोड करने वाला हूँ। ठीक है। तो ये वाला ग्राफिक कार्ड लगाएंगे? जी बिल्कुल। तो ये कौन से गेम सपोर्ट कर लेता है आराम से? देखिए ये जो है GTA 5 सपोर्ट कर लेता है। ठीक है। और PUBG हो गया, फ्री फायर हो गया, ये वाले आराम से कर लेता है। अच्छा, ये वाले गेम सपोर्ट कर लेता है। तो ये हमें कितने का पड़ जाएगा? ये आपको पड़ जाएगा 16,500। 16,500 रुपये में। ठीक है। इसके बाद कौन सी मशीन दिखा रहे हैं? इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ एक डेस्कटॉप की मशीन है। ठीक है। 7010 ये आप देख सकते हैं। ठीक है। वो मैंने आपको दिखाई थी टावर की, ये है डेस्कटॉप की ना। अच्छा। ठीक है। दोनों मॉडल एक ही हैं? जी दोनों मॉडल है की। ठीक है। बस इसमें ये कि 1,000 रुपए कम हो जाएंगे। ठीक है। अच्छा। वो मैंने आपको बताया कितने का 16,500 का, ये आपको पड़ जाएगा 15,500 का। 15,500 में? जी बिल्कुल। ठीक है। इसके अच्छा, अंदर भी इसके अंदर भी ये वाला ग्राफिक कार्ड सपोर्टेड है? जी ये कि इसके अंदर भी होता है, लेकिन ये कि इसकी जो पट्टी है वो डेस्कटॉप वाली लग जाती है। अच्छा। जी बिल्कुल। ठीक है। तो इसमें हमारे को क्या क्या सहूलत मिल जाती अंदर है? आपको वही स्पेक्स पे मिलेगा i3 थर्ड जनरेशन 4 GB की 2 रैम्स, 250 GB हार्ड डिस्क प्लस 1 GB ग्राफिक कार्ड। अच्छा, तो उसकी पावर सप्लाई जो है उसका क्या जी। फायदा होता है? देखिए पावर सप्लाई जो है हमारे टावर और डेस्कटॉप की ऑटो है। ठीक है। इसमें है कि अगर जैसे कि वोल्टेज हाई होता है या लो होता है तो उसमें ये सीक्वेंस बना देता है। अच्छा, तो लोगों को पता है जिस तरह लाइटिंग वगैरह कराची में बहुत सारी जा रही है, तो इसमें अगर ये हमारे को पावर सप्लाई क्या मदद करेगी? देखिए अगर जैसे कि हाई वोल्टेज जाता है एकदम से या लो जाता है, ये ऑटोमेटिक अपने वोल्ट पे स्पेक्स पे आ जाता है। अच्छा, तो अगर खुदा ना खास्ता ये उड़ जाती है तो इसका क्या खर्चा आ जाएगा? देखिए अगर ये उड़ जाती है तो मैं आपको ये पावर सप्लाई एक्सचेंज में 600 में दे दूँगा। 600 रुपये में लगा देंगे। और मार्केट में वैसे कितने की मिलती है? मार्केट में 1000। अच्छा, 1000 की। जी बिल्कुल। डिस्काउंट मिल जाएगा इनमें? बिल्कुल, इंशाल्लाह अच्छा, डिस्काउंट। उसके अलावा हमजा भाई, अगर कोई अपने वो पुराना सिस्टम है जिसका सिस्टम यानी कि जल चुका है, टूट चुका है, फट चुका है, अगर वो रिप्लेस करा के आपसे नया सिस्टम बनवाना चाहता है, अपनी कॉन्फ़िगरेशन अच्छी करवाना चाहता है, अपग्रेड करवाना चाहते हैं, तो उन जले हुए डब्बों का क्या हाल है? देखिए अगर जैसे कि जला हुआ डब्बा है, टूटा हुआ डब्बा है, ठीक है, तो उसमें ये हो सकता है कि वो डब्बा एक्सचेंज में ना मैं आपसे वो डब्बा ले लूँगा 3,000। अच्छा। जी बिल्कुल। डेस्कटॉप होगा मैं 2500 का ले लूँगा, टावर 3,000। टावर 3,000 रुपये का ले लेंगे। फोटो डूम। और उसके अलावा फिर इनका जो सिस्टम अगर जैसे 18,000 17,000 का बनता है तो उसमें वो 3,000 रुपये उनके लेस करके? जी बिल्कुल बिल्कुल। ठीक है, यानी कि ये ऑफर भी आपके पास है, अपनी वो मशीन लेके आए और आपसे सारा सिस्टम करवा के जाए। के बाद हमजा ये 9010 है। ठीक है। टावर की मशीन है। अच्छा। ठीक है। अब इसके अंदर भी ये है कि उसके अपग्रेड मॉडल है। अच्छा, उसके आगे का मॉडल है? जी बिल्कुल उसके आगे का मॉडल है ना। ठीक है। ठीक है। अब इसके अंदर ये है कि आपके स्पेक्स के मुताबिक आप इसमें i3 सेकंड भी लगा सकते हैं, i5 सेकंड भी लगा सकते हैं, i7 सेकंड भी लगा सकते हैं, अच्छा। i7 थर्ड भी लगा सकते हैं। ठीक है। ठीक है। लेकिन मैं जो आपको मैंने स्पेक्स बताया, जो डेस्कटॉप में बताया, जो टावर में बताया, ये भी मैं वही रेट में आपको दूंगा। i3 थर्ड 4 GB की 2 रैम्स, ठीक है, 250 GB हार्ड डिस्क एंड प्लस 1 GB का ग्राफिक कार्ड। ठीक है। जी बिल्कुल। अच्छा, अगर हमजा भाई इसको अगर ऑफिस यूज़ के लिए बनाना चाहते हैं तो हम कितने का बन जाएगा? देखिए अगर ऑफिस यूज़ के लिए आप डेस्कटॉप बनाना चाहते हैं, डेस्कटॉप आपको पड़ जाएगा 11,500 का और टावर आपको पड़ जाएगा 10,500। 10,500 रुपये का। ठीक है। उसमें आप MS ऑफिस हो गया, MS वर्ड हो गया, ठीक है, और बहुत सारी चीज़ें होती है, ऑफिस की फाइल्स होती है, ठीक है, उसके लिए ठीक है। होती है, उसके लिए आसानी से ये यूज़ेबल है। अच्छा, उसके अंदर आप कौन कौन सी रैम हार्ड डिस्क वगैरह डालेंगे? उसके अंदर मैं रैम जो है आपकी 2 GB कर दूंगा।
ठीक है। हार्ड डिस्क मैं आपकी कर दूंगा 250 GB। 250 GB। इसके बाद आप देख सकते हैं कि 990 के मॉडल्स रखे हुए हैं, ठीक है। तो ठीक है। 4 RAM स्लॉट है, आप देख सकते हैं, ठीक है। अच्छा। 4 पोर्ट्स नजर आ रही है आपको, सही है। ये जो है 4 RAM स्लॉट है, ठीक है। ठीक हो गया। ये भी अगर आप लेना देखिए, इसके अंदर प्रोसेसर जो है बिल्टन अभी लगा हुआ i5 सेकंड ना, सही ठीक है। है। आपको मैं दूंगा i3 सेकंड के साथ, ठीक है। अच्छा। इंशाल्लाह आप जब मुझसे बात करेंगे इंशाल्लाह व्हाट्सएप में आपको डिस्काउंट और मजीद इंशाल्लाह करवा दूंगा i5 सेकंड के साथ। ठीक है। अच्छा हमदा भाई, जो यानी कि गेमिंग पीसी बनाते हैं उनको आप गेमिंग ऑफर भी देने वाले हैं यानी जी कि? बिल्कुल बिल्कुल। अब जैसे कि जिसको गेमिंग अपलोड करवाना है, ठीक है, बहुत से बच्चों की, बहुत से लड़कों की ख्वाहिशात होती है कि मुझे PUBG खेलना है, GTA 5 खेलना है, ठीक है। ज़्यादातर GTA 5 खेलते हैं, ठीक है। तो एक्चुअली यहाँ पर रेट चल रहे ना गेमिंग अपलोड करने के, वो चल रहे 600, 800, 1000 रुपये ना। मैं भी करवा के दूंगा 300 रुपये। सिर्फ 300 रुपये में? ज़बरदस्त हो गया। ठीक है। इसके बाद हमजा भाई, ये कौन सी मशीन है? देखिए ये भी 7010 जो मैंने आपको दिखाई, और ये अच्छा। 90, ये बहुत सारी क्वांटिटी है। अच्छा, तो हमजा भाई इसके अलावा अगर कोई यहाँ पर आता है आपके पास, अगर रैम वगैरह परचेज करना चाहते हैं तो रैम वगैरह के क्या प्राइसेस वगैरह उसको मिल जाएंगे और कैसी कंडीशन मिल जाएगी, ये दिखा दें हमें। चले मैं आपको दिखा देता हूँ। रैम जो होगी 4 GB होगी, ठीक, कंडीशन आप देख सकते हैं बिल्कुल, ठीक है। सही है। बिल्कुल तो कंडीशन। कौन कौन सी कंपनियां की मिल जाएंगी यहाँ पर? ठीक है, किंगस्टन भी है हमारे पास, ठीक है। लोग जो है किंगस्टन के लिए बहुत आते हैं हमारे पास, ये किंगस्टन चाहिए, ठीक है। किंगस्टन चाहिए। सैमसंग की भी मिल जाएगी? सैमसंग की भी बिल्कुल मिल जाएगी, ठीक है। ठीक है। स्काई की भी होगी, ठीक है। ये स्काई लिरिक्स की होगी, ठीक है। तो इनके क्या प्राइसेस हैं? देखिए इनके प्राइस जो एक्चुअल रेट चले ना, वो चले 1800, 2000 ना। मैं अपने डिस्काउंट के साथ उनको दे दूंगा 1500। 1500 रुपये में 4 GB। देख रहे हैं और इंशाल्लाह मुझसे कॉन्टेक्ट करेंगे। ठीक हो गया। अच्छा हमजा भाई, इसके अलावा जो अगर हार्ड डिस्क वगैरह किसी को चाहिए 250 GB, 320 GB, 500 GB, तो उसके क्या प्राइसेस चल रहे हैं? देखिए अगर आप लेना चाहते हैं 250 GB, ठीक है। 250 GB मैं आपको दे दूंगा 650 की। सही हो गया। अगर 120 GB लेना चाहते हो मैं आपको दे दूंगा 800 रुपये की। साथ ही साथ हमारे व्यूअर्स को अपनी शॉप का प्रॉपर एड्रेस और अपना व्हाट्सएप नंबर गाइड कर दें। ठीक है, सदर नाज प्लाजा, ठीक है, सदर नाज प्लाजा, कंप्यूटर मार्केट, गेट नंबर 8, शॉप नंबर 238। और मेरा जो व्हाट्सएप नंबर मैं आपको बताता चलूँ 030826919886।